बहुत भारी, मैं नहीं रख सकती इसको। चलो फटाफट से अपनी कार को निकालते हैं। अरे ये तो मुझसे भी बड़ी कार है। अरे मेरी कार जल्दी आजा भाई। इसके साथ एक बड़ी सी कार मिलती है और एक रिमोट मिलता है और एक चार्जर मिलता है और एक बैटरी मिलती है और मेरा सर मिलता है। अब मैं इस खाली डब्बे को रखती हूँ साइड में। चलो अब मैं फटाफट से कार को चला कर दिखाती हूँ। पैसा ही पैसा होगा। पहले ये देख लो मेरी कार है कितनी बड़ी लग रही है। लेट्स स्टार्ट। मुझे नहीं चाहिए नमक और रुका, ये तो बहुत बेकार